सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब एंड फेसबुक पेज राइड विद एरन टॉमी। आज मैं टेस्ट करने वाला हूँ मीडिया मोड विथ GoPro Hero 12। सो इसका कैसा परफॉर्मेंस है एंड मोटो ब्लॉगिंग सेटअप में इसका कैसा साउंड आता है वो अभी मैं चेक करूँगा। सो कोई बात नहीं करके फालतू सीधा मैं वीडियो शुरू करता हूँ। होपफुली आपको अच्छा लगेगा, देखते रहिए। सो हे गाइस, अभी मैं थोड़ा सा इधर ही घूमने के लिए जाऊंगा। सुबह सुबह का टाइम है, रोड एकदम खाली खाली है, देख सकते हैं रोड एकदम ही खाली है। सो वीडियो कैसा आ रहा है, ऑडियो क्वालिटी कैसा आ रहा है, आप लोग खुद ही चेक कर लीजिए। इसीलिए मैंने अभी मतलब कल रात को ही मैं सोच लिया था कि आज का मॉर्निंग में मैं ऐसा एक ब्लॉग लेके आऊँगा आपके लिए। अभी क्या है, अभी मेरा हेलमेट का जो ग्लास है वो अभी ओपन है एंड अभी इसको मैं बंद करूँगा एंड उसके बाद आपको एक्चुअल में साउंड पता चलेगा हेलमेट का अंदर कैसा आ रहा है। सो करते हैं हेलमेट का ग्लास शट डाउन। सो अभी जो बात कर रहा हूँ, अभी मैं बात कर रहा हूँ हेलमेट का अंदर कोई भी एक्स्ट्रा विंड अभी आ नहीं रहा है एंड अभी देखते हैं कैसा क्या साउंड क्वालिटी आएगा। सो गाइस, आप देख सकते हैं अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ GoPro का Hero 12 जो कि है मीडिया मोड के साथ एंड मोटो ब्लॉगिंग सेटअप के लिए जब मैं गूगल में सर्च किया, सब ने सजेस्ट किया कि मीडिया मोड इज़ बेस्ट फॉर मोटो ब्लॉगिंग एंड उसके साथ Hero 12 जो GoPro का सबसे लेटेस्ट वर्जन है वो मैं अभी ख़रीद लिया हूँ। जस्ट जो ऑफ़र ख़त्म हुआ है अमेजोन पे, वहाँ से मैंने ऑर्डर दे के मैं अभी खरीद चुका हूँ एंड GoPro आने के बाद से ही मेरा अंदर एक एक्साइटमेंट था कि कैसा क्या इसका फुटेज आता है वो चेक करने के लिए, पर टाइम नहीं हो रहा था। आज मेरे को टाइम मिला सुबह सुबह तो मैं निकल गया हूँ इसको चेक करने के लिए। बकरिया बहुत आराम से बैठी है, जो होता है होने दीजिए। सो अभी जो क्या है ना, अभी मैं बहुत सारा चीज़ मैं GoPro का ऊपर करूँगा। सो जो भाई GoPro लेना चाहते हैं Hero 12, आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए क्योंकि बहुत सारा वीडियो आएगा एंड आपका जो डाउट है रिगार्डिंग GoPro वो मैं क्लियर करने का कोशिश करूँगा। ठीक है, थोड़ा गला में प्रॉब्लम आया, सॉरी। एंड आप लोग को साउंड कैसा आ रहा है वही मेन चीज़ है इस वीडियो का कि मीडिया मोड का अंदर GoPro का साउंड कैसा आता है, बस वही चेक करने के लिए मैं आज का ब्लॉग कर रहा हूँ। अभी जो आपको साउंड मिल रहा है कैसा आ रहा है आप खुद बताइए। मेरे को तो अभी आइडिया नहीं है, मैं जब एडिटिंग में जाऊँगा तब मेरे को पता चलेगा कि एक्चुअल में साउंड कैसा है। देख सकते हैं रोड के हालात, इस साला टोटा वाला लोग, मतलब टोटो ओवरटेक करना ही पड़ेगा इन लोग को, ओवरटेक करना ही पड़ेगा ना ओवरटेक करना ही पड़ेगा। इन लोग को पता नहीं है कि जो चीज़ वो चला रहा है उसका स्पीड कम है, रनिंग कंडीशन में कैसा इसे ये लोग ओवरटेक कर सकता है। बट इसी के कारण हम लोग का यहाँ पे ज़्यादा एक्सीडेंट होता है वेस्ट बंगाल का अंदर। ये टोटो वाला, आप लोग क्या इसको कहते हैं, टॉमटॉम, ई रिक्शा, जो भी कह लीजिए, इन लोग के वजह से ज़्यादातर एक्सीडेंट होता है। ये लोग को कोई नॉलेज नहीं है, ट्रैफिक का कोई ज्ञान नहीं है, गाड़ी में इंडिकेटर नहीं यूज़ करते हैं, बहुत फालतू है। अब गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है, ये सब बंद कर दीजिए जितना ई रिक्शा है, फालतू सब, कोई तो नॉलेज नहीं है। आपका हाईवे का अंदर आ जाता है, ये लोग गांव का अंदर चलाए, पॉकेट रोड में चलाए फिर भी सही है। सो दिस इज़ शमशान घाट बरतुली का एंड छोटा सा एक नदी है, पानी अभी है नहीं इसमें। सो साउंड कैसा आ रहा है आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। एक्चुअली मैं प्रीवियस में जो इंस्टा देखिए इस सब टर्निंग में कभी भी आप बाइक का स्पीड ज़्यादा मत कीजिएगा, एक लिमिट में बाइक का स्पीड रखिएगा सो एक्सीडेंट ना हो। सो एक्चुअली प्रीवियस जो मेरा एक्शन कैमरा था वो था इंस्टा का 360 वाला
जो मेरे को लगभग 40,000 का अंदर ही आया था उसका कीमत। एंड सेटअप में उसका जो एडाप्टर था उसका दाम आपका अराउंड 1500 का था। बट उसमें बहुत सारा प्रॉब्लम था। प्रॉब्लम नंबर 1 इज़ उसका जो साउंड क्वालिटी पहले तो सही था, बट जब से एक नया अपडेट आया है इंस्टा का तब से एकदम फालतू हो गया है। एंड मतलब मैं रिगार्डिंग मैं आपको करूँगा कि इंस्टा वाला अगर आपको कोशिश आपका मन है इंस्टा लेने का, मैं आपको कहता हूँ कोई भी इंस्टा का जितना भी एक्शन कैमरा है सबका लगभग साउंड का इशू है। सो अगर आपको मोटो ब्लॉगिंग करना है एंड आपको एक्सटर्नल एडाप्टर लगाना है तो आप गोप्रो में ही रहिए, आपको इंस्टा ले ही लेना है। अगर आपको 360 का फुटेज चाहिए देन आप कोई भी एक ऑफर में आप कोई भी एक 360 वाला इंस्टा ले लीजिए 360 व्यू के लिए। बस उसका अलग कुछ नहीं है, मतलब उसके अलावा उसमें कुछ नहीं है, ठीक है ना। सो अभी इसी के कारण मैंने अभी गोप्रो में शिफ्ट किया मेरा पूरा सेटअप। एंड इंस्टा को मैं अभी सेकेंडरी एक्शन कैमरा के हिसाब से मैं रखूँगा, सेकेंडरी एक्शन कैमरा का तरह मैं यूज़ करूँगा। सो आज बहुत धूप है एंड कलर आप देख सकते हैं गोप्रो का अंदर कैसा क्या कलर आ रहा है। एंड मेरे को तो एडिटिंग में पता चलेगा कि कैसा क्या फुटेज गोप्रो का अंदर है। एंड आप कोशिश करिएगा जब भी आप गोप्रो यूज़ करें फुटेज बहुत कम टाइम का यूज़ कीजिए, मतलब 1 मिनट 2 मिनट होते ही फुटेज को ऑफ कर दीजिए, क्योंकि जब आप वीडियो प्रोसेस करेंगे तब आपको बहुत टाइम लग जाएगा एक फुटेज ट्रांसफ़र करने में। सो सबसे बेस्ट है 1 मिनट 2 मिनट का फुटेज करके आप बंद कर दीजिए, वो एडिटिंग का टाइम आपको बहुत हेल्प होगा। सो चलो अभी ऑलमोस्ट मेरा दुकान के पास मैं आ गया हूँ एंड दुकान में जाके मैं आपको कहूँगा जब एडिट करने के बाद कि कैसा क्या फुटेज आ रहा है, वो भी मैं कहूँगा। होपफुली आपको वीडियो अच्छा लग रहा है। अगर अच्छा लगा है एंड इन्फॉर्मेटिव लगा है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए एंड फेसबुक में हो तो फॉलो कर दीजिए, ठीक है। भाई को सपोर्ट कीजिए, नया नया सबको सपोर्ट करना चाहिए जो आपके लिए इन्फॉर्मेशन लेके आता है, ठीक है। हम लोग तो लड़कियां नहीं है कि बूब्स दिखा देंगे, पिछवाड़ा दिखा देंगे तो व्यू मिलेगा। लड़के हैं, बहुत मेहनत करना पड़ता है, उसके बाद भी व्यू नहीं मिलता है। छोड़िए वो सब बात तो बाद में कहेंगे, सभी को पता है लड़का लोग का ज़िंदगी बहुत बहुत मुश्किल है भाई। एंड दिस इज़ माई ऑफिस, छोटा सा कंप्यूटर का दुकान है, साइबर कैफ़े जैसा। सो चलो यहाँ पे ब्लॉग मैं ख़त्म करता हूँ एंड दुकान चालू करके बाद में मैं आपको ब्लॉग ख़त्म करूँगा। वहाँ पे अंत का जो नोट है वो मैं डालूँगा कि कैसा क्या फुटेज है, मैं अभी बताऊँगा। सो चलो चलते हैं।